गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुचे ओडिशा चॉइस को। आज हूँ जून मास 25 तारिख मंगलवार। चलतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेबा पूर्व समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आउ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुवा ऑल बेल आइकन दबाइया भूलिबे नाही। यह सहित आपणकर जिला कमेंट करेंगे। चलतु खबर उपरे नजर पकेबा। लेट्स स्टार्ट। होचे आसला बड़ खबर। देशर प्रमुख पर्यटन स्थली को राज्यर गड़ब बस। देशर प्रमुख तीर्थस्थली को ओडिशार आरंभ हेब बस सेवा। एने सूचना देइछन्ते वाणिज्य और परिवहन मंत्री विभूति जेना। तेबे अयोध्यार राम मंदिर, तिरुपति, महाकालेश्वर, वाराणसी, वृंदावन को बस गड़ब बोली कहिसन्ते मंत्री। सेहीपरि पुरी, भुवनेश्वर, ब्रह्मपुर और राउरकेला भली प्रमुख स्थलरू चलिब एही बस। तेबे राज्य में परिवेश अनुकूल अधिकरू अधिक इलेक्ट्रिक बस चलिब बोली घोषणा करिसन्ते मंत्री। लोकों को अधिक बस सेवा पाई प्रारंभिक भाव 100 बस किणा जीव सूचना आसुअछि। परवर्ती अर्डर होचे 5T नारे स्कूल गुड़िकरे दुर्नीति होइतिले नियाजीव कार्यानुष्ठान। दायित्व ग्रहण पर प्रतिक्रिया रखिले कहले गणशिक्षा मंत्री। जदि 5T नारे कलंकारी होइथाय, स्कूल रे चोरा कारोबार होता है, तेबे कड़ा कार्यानुष्ठान नियाजिब बोली सूचना आसुअछि। परवर्ती अर्डर होचे नीट यूजी प्रश्नपत्र लिंक विवाद मध्य सारा देश में केतेक परीक्षार्थी फलाफल को अटकाई दिया जाए। यह सहित ग्रेस मार्क व्यवस्था को मध्य बंद कर दिया जाइथिबा सूचना आसी। परवर्ती अर्डर होचे 30 जून पर पेमेंट करि पारिबेनी कोटी कोटी क्रेडिट कार्ड यूजर्स। आरबीआई नेला एही निष्पत्ति। जो लोक क्रेडिट कार्ड व्यवहार करुछन्ते सेमानंक पई एक अलर्ट करा जायछि। जून मास शेष हेबा पर अर्थात जुलाई 1 तारिख रे क्रेडिट कार्ड सह जड़ित एक एपरी नियम लागू हेबाकु जाउचे, जहार सीधासलख प्रभाव क्रेडिट कार्ड व्यवहारकारी उपरे पड़िबो। तेबे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्रथमे तेबे आदेश देई अछन्ते जे 30 जून 2024 पर समस्त क्रेडिट कार्ड पेमेंट को भारत बिल पेमेंट सिस्टम BPPS जरिया प्रोसेस करा जिवो। तेबे एथिपाई एबे सूचना रहुचे 30 जून पर आ पेमेंट आपण माने नहीं पारिबेनी। परवर्ती अर्डर होचे परमाणु बोमा पकाइब रूसिया। पुटनी देले एमिति निर्देश। परमाणु अस्त्र व्यवहार करने को नहीं रूसिया नीति बदलैबाकू जाउचे। यह करिबा पर रूसिया अल्प समय मध्य आणविक आक्रमण उपर निष्पत्ति नेबाकू सक्षम हेब सूचना आसुअछि। परवर्ती अर्डर होचे 26 तारिख राज्य में बढ़िब वर्षा। बंगोपसागर रे सृष्टि हेब घूर्णिबलय पूर्वानुमान कला पाणीपाग विभाग। राज्य में 26 तारिख बढ़िब वर्षा। बंगोपसागर रे 26 तारिख बेलू सृष्टि हेब घूर्णिबलय। एने सूचना देइछन्ति पाणीपाग विभागर निर्देशिका मनोरमा महांती। मिलिथिबा सूचना मुताबक बंगोपसागर रे 26 तारिख बेलू सृष्टि हेब घूर्णिबलय, जार प्रभाव में 26 तारिख बढ़िब वर्षा। केबे तेबे किछि स्थान रे प्रबल वर्षा नहीं मध्य अलर्ट जारी करा जाई अछि। तेबे पाणीपाग विभागर सूचना मुताबक आसंता 5 दिन वर्षा हेब एवं आगामी 48 घंटा हालुका वर्षा हेब। 26 तारिख बढ़िब वर्षार विस्तृत। 26 ରୁ 28 तारिख किछि स्थान रे प्रबल वर्षा सहित सारा राज्य रे हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा हेब। परवर्ती अर्डर होचे पुणी दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को मिले झटका। सुप्रीम कोर्टर अरविंद केजरीवाल को मिलानी आश्वस्ति। मद दुर्नीति मामला रे केजरीवाल अंतरणीय जामिन उपर दिल्ली हाईकोर्ट लगाइथिबा रोक को तेबे हटाइबा पाई सुप्रीम कोर्ट मना करि देइछन्ति। परवर्ती अर्डर होचे 3 मासरे नियुक्ति हेबे श्रीमंदिर स्थायी मुख्य प्रशासक। सरकारंक पक्षर प्रक्रिया आरंभ हैला। खूब शीघ्र मंदिर रे तेबे नियुक्ति हेबे स्थायी प्रशासक। एने सरकारंक पक्षर प्रक्रिया आरंभ होइचे।
तेबे आसंता 3 मासरे सरकार ए नियुक्ति देबे। सरकारक प्रथम 100 दिनर एजेंडारे यह एक प्रधान विषय भावे रहिबो बोली सूचना देइछन्ति आईन मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन। परवर्ती अर्ड होचे रथयात्रा पई प्रति ब्लॉक हेडक्वार्टर पुरी को गड़ीब बस। ओडिशार देशर विभिन्न तीर्थस्थली को चलिब बस सेवा बदली पारे लक्ष्मी बसर ना। रथयात्रा पई प्रति ब्लॉक हेडक्वार्टर पुरी को गड़ीब बस केवल रथयात्रा ओआरसीटीसी पक्ष रहिबो। एही निष्पत्ति व्यवस्था यह सहित बदली पारे लक्ष्मी बसर ना। ओडिशा राज्य सड़क परिवहन निगमर प्रथम बैठक रे एपरि सूचना आसी अछि। परवर्ती अर्ड होचे संबलपुर महानगर रे बढ़ुचे जंडिस आक्रांतंकर संख्या। एबे सुता 82 आक्रांत हेलाणी चिन्हट। गुपचुप दहीबरा और चुस्की खाइबा जोगो जंडिस आक्रांतंकर संख्या बढ़ुथिबा जिला प्रशासन पक्षर कुहाजाई अछि। एथिप्रति सतर्क रहिबा पई कुहाजाई अछि। परवर्ती अर्ड होचे लोकसभा रे सांसदंकर शपथ पाठ। ओडिया रे शपथ नेले संबलपुर सुंदरगढ़ सांसद। संस्कृत रे शपथ नेले प्रताप षडंगे। सांसदर लोकसभा रे चलीचे शपथ समारोह। लोकसभा को निर्वाचित होइथिबा सांसद शपथ ग्रहण करिसंते कामचला बाचस्पति भर्तहरि महताब तेबे शपथ पाठ कराइछन्ति। परवर्ती अर्ड होचे सरकारंकर बड़ घोषणा। प्रति मासरे अकाउंट को आसीबो 10,000 टंका। गरीब जनसाधारण को सरकारी योजना माध्यम आर्थिक सहायता सहित अनेक सुविधा जोगाई दिया जाउचे। एही क्रमे एबे जनधन अकाउंट धारीक पई एक बड़ खबर आसी अछि। एही खबर साधारण लोकों को निश्चिंत भावरे आश्वस्ति देव। गरीब जनसाधारण को आर्थिक सहायता प्रदान करिबा एही योजनार हेउचे मूल उद्देश्य। तेबे वर्तमान एही जनधन अकाउंट को ने एक बड़ खबर आसी अछि। केंद्र सरकार जनधन अकाउंट रे 10,000 टंका लेखाए जोगाई देउछन्ते। एहा द्वारा प्राय 47 कोटी खाताधारी लाभ पाइबा पे जाउछन्ते। यह सहित सरकार जनधन अकाउंट धारी को बीमा मध्य प्रदान करुछन्ते। पूर्वर जनधन अकाउंट रे केवल 5,000 टंकार ओभरड्राफ्ट सुविधा मिलुथिला, किंतु वर्तमान एही सीमा को वृद्धि करी 10,000 टंका करा जायचे। तेबे 18 ରୁ 40 वर्षीय जेकोसी व्यक्ति एही योजनार लाभ उठे पारिबे। तेबे जदि आपणकर मासिक आय 15,000 टंकार कम अच्छी तेबे यह आपण माने एही योजनार लाभ उठाई पारिबे। परवर्ती अर्ड होचे चाषी भाई मानक पे आसला बड़ खुशी खबर। पुणी मिलवा पे जाउचे पीएम किसान योजनार टंका। चाषी भाई मानक पे अलर्ट केबे आसीबो 18तम किस्ती टंका जानंतु तारीख। तेबे 17तम किस्ती टंका लोकंक अकाउंट को आसीचे। एबे 18तम किस्ती केबे आसीबो अपेक्षा करिसंते। जदि आपण भी जणे चाषी तेबे जानिबा निश्चय भावे जरूरी। तेबे पीएम किसान अधीन रे क्षुद्र एवं प्रांत कृषक माने वार्षिक 6,000 टंका पाउछन्ते। 16तम किस्ती तेबे 16 फेब्रुआरी रे तेबे सही परी 17तम किस्ती 18 जून रे मिलिथिला। आहुरी 18तम किस्ती एबे जो मिलवा पे जाउचे नवेम्बर प्रथम सप्ताह रे आसीबो बोली जना पड़ी अछि। परवर्ती अर्ड होचे बदलिब लक्ष्मी बसर ना रे किछि नाही सेवा मिलवा दरकार। वाणिज्य परिवहन मंत्री एपरी कहिले। बदलिब लक्ष्मी बसर ना। लक्ष्मी बस को ने चलीचे तर्जमा ना रे किछि नाही सेवा मिलवा दरकार। वाणिज्य परिवहन मंत्रींकर सूचना। एने राज्य सड़क परिवहन निगम बैठक रे समीक्षा करिसंते मंत्री। बैठक परे तेबे प्रतिक्रिया रखिसंते परिवहन मंत्री विभूति जेना। कहिले लक्ष्मी बस सेवा ने अधिक तर्जमा चालुचे। जेउ स्थानर बस सेवा नाही से स्थानर लोक माने मध्य एही सुविधा पाइबे। जो माने एहेउ पछे लोकों को बस सेवा दिया जाउचे। राज्यर समस्त जिले लक्ष्मी बस चलुचे। 30टी जिले मोट तेबे 1354टी बस चलुचे। देखा गले यह द्वारा
एहाद्वारा 6031 पंचायतर पाखापाखि 3.64 कोटी लोके उपकृत होउछन्ते। परवर्ती अर्डर होचे आलू पियाज जोगाइब नाफेडा। जोगाण मंत्रींकर घोषणा। राज्य में दर वृद्धि को नहीं प्रतिक्रिया रखिछन्ते खाद्य जोगाण मंत्री कृष्ण चंद्र पात्र। तेबे होर्डिंग उपरे नजर रखिबाकू विभागीय अधिकारी को निर्देश दिया जायचे। परिबा दर वृद्धि उपरे केबे रोक लागिब प्रश्न रे मंत्री कहिछन्ते जे आलू पियाज जोगेइबाकू नाफेडा को कुहाजिब। प्रति ब्लॉक रे शीतल भंडार हेब। तेबे मुख्यमंत्री सहित ए संपर्क में आलोचना होइছে जहा फल रे एबे प्रति ब्लॉक रे एबे शीतल भंडार खोलिबा पे जाउची चासी भाई माननक पई खुशी खबर। परवर्ती अर्डर होचे ओडिशा रे कमिब पेट्रोल और डीजेल मूल्य एकाथरे के 20 टंका लेखाए कमिब जहा फल रे पेट्रोल 75 डीजेल 80 टंका हेब। पेट्रोल और डीजेल को जीएसटी अंतर्भुक्त करबा पई केंद्र राज्य एबे राज्य सरकार निष्पत्ति। राज्य हाथ में पेट्रोल जीएसटी पेट्रोल और डीजेल जीएसटी परिसर को आसवा केंद्र सरकार व्यवस्था करिछन्ते किंतु समस्त राज्य ए बाबत निष्पत्ति जणैबा दरकार। केंद्र सरकार पक्षर यह स्पष्ट करा जाए जदि पेट्रोल और डीजेल जीएसटी परिसर को आसब ताहले लिटर पिछा दर हाराहारी 20 टंका कमिजिब अर्थात पेट्रोल और डीजेल लिटर पिछा 75 ରୁ 80 टंका मध्य उपलब्ध होगापी जाऊँ। परवर्ती अर्डर होचे चाषी भाई मानक आसला बहुत बड़ खुशी खबर। ओडिशा रे चाषीर धान एबे 3100 टंका करने जाऊँचे बीजेपी सरकार जहाँ आगामी 100 दिन भितर एबे धानर क्विंटाल 3100 टंका हेब। यह सहित चाषी को मिलिब सेमानंको चाष करने लोन मिलिब। यह सहित लोन नहीं चाषी को मध्य चाष करिथिबा फसल नष्ट हेले मध्य ओडिशा रे क्षयक्षति बाबद टंका मध्य मिलिब एवं ऋण मध्य मुक्ति कराजिबा ने योजना प्रस्तुत होउछि जहा फल रे एणिके 5000 टंका नहीं 50,000 टंका पर्यंत चाषी को सब्सिडी युक्त टंका एवं ऋण मध्य छाड़ करा लगी व्यवस्था होउछि। इतिमध्य आंध्र प्रदेश सरकार मध्य एपरि निष्पत्ति नैछन्ति एवं तेलंगाना सरकार मध्य ऋण छाड़ करिछन्ति 1.5 लाख टंका। तेबे आपण मानकर मत निश्चय भाव रखिए जे ओडिशा रे एपरि व्यवस्था लागू करबा नित्यंत आवश्यक के नाही। बस एही थला इन्फॉर्मेशन भिडियो शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।